सदन में एक बार फिर से आंगनबाड़ी बहनों की मांग को उठाया गया। अध्यक्ष जी, मैं आपके माध्यम से आंगनबाड़ी में काम करने वाली कुछ बहनें हैं जो सेवा भाव से काम करती है, उनकी समस्या के बारे में भारत सरकार की संस्कृति में महिलाओं के प्रति भारतवासियों का इमोशनल झुकाव भी रहता है। हमने भारत की भूभाग को भी मां माना है तथा हमारे यहाँ देवी शक्ति रूप में देवताओं से पूर्व महिला शक्ति को सर्वोपरि माना है। नवरात्रों के इस पर्व के वक्त भी हम शक्ति दायनी मां भगवती को ही मानते हैं कि जो ऐसे अधर्मी लोगों का विनाश करती है। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री खुद पीड़ित बनकर, विक्टिम बनकर रेडियो टेलीविजन अपने झूठे कुकर्मों को ढकने का प्रयास करता है तथा लोकतंत्र में भारत तेरे टुकड़े होंगे के समर्थन में कहता है आदमी की फंडामेंटल राइट है उसका वो कि वो अपनी बातें रख सके। वो कहता है शाहीन बाग, गाजीपुर बॉर्डर, सिंधु बॉर्डर पर सड़क रोकने वाले लोग उनको भोजन परोसा जा रहा था और कह रहा था ये उनका राइट है, अधिकार है। वहीं दूसरी तरफ इस प्रकार के कसीदे पढ़ने वाला वो मुख्यमंत्री परजीवी द्वारा दिल्ली में लगभग 10,000 आंगनबाड़ी कर्मचारी बहनों को सिर्फ इसलिए नौकरी से निकलवाया जा रहा है कि उन्होंने शांतिपूर्वक अपनी कुछ जायज मांगों के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री के घर धरना दे दिया था। जो बहनें मामूली से मेहनताने पर गरीब परिवारों की, गर्भवती बहनों के स्वस्थ बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए एक मिनट सर, कुपोषण जैसी बीमारी से बचाने के उपायों के साथ साथ केंद्र और राज्य सरकार की गरीब हितैषी योजनाओं को घर घर तक पहुंचाने का काम करती है, अपना पूरा संपूर्ण जीवन सेवा में लगाती है। आपसे प्रार्थना है कि दिल्ली सरकार से वो जो 1000 कुछ बहनों को सस्पेंड किया गया है, केवल अपनी बात रखने के लिए उनके घर धरने पर बैठी थी, उनके साथ न्याय किया जाए। दिल्ली में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं 38 दिनों तक अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर बैठी हुई थी, सड़कों पर बैठी हुई थी मुख्यमंत्री आवास के बाहर। और आज भी आंगनबाड़ी बहनों के द्वारा बीजेपी और आम आदमी पार्टी का बहिष्कार किया जा रहा है। इस 38 दिनों तक चली हड़ताल में 1000 से ज्यादा आंगनबाड़ी बहनों को नौकरी से हाथ धोना पड़ गया, या फिर यूं कहें कि केजरीवाल सरकार ने उनको नौकरी से निकाल दिया। उनको पुनः नौकरी पर वापस रखने समेत विभिन्न मांगों के समर्थन में बीजेपी के नेता रमेश बिधूरी जी की तरफ से संसद में आवाज उठाई गई, लोकसभा में आवाज उठाई गई थी, जिसके लिए हम इनका तहे दिल से आभार भी प्रकट करते हैं।